बड़ी खबर। लगातार बारिश के कारण 3 पुलिया पूर। खंडवा में भीषण बारिश, 2 घंटे से लगातार हो रही है बारिश। शहर के कई हिस्सों में 2 से 3 फीट तक भरा पानी। 3 पुलिया रेलवे अंडरब्रिज के 10 फीट तक भरा पानी। ज्यादा पानी गिरने से रेलवे ने कई ट्रेनों को रोका।